हेलो दोस्तों, पाइनियर टेक चैनल में आपका स्वागत है। आज हम इंग्लिश टाइपिंग करेंगे। इंग्लिश टाइपिंग का दूसरा दिन है आपका आज। तो आज क्या सिखाएंगे हम आपको? आज आप क्या सीखेंगे? तो देखिए, जो आप कीबोर्ड पर कल जो टाइपिंग किए थे ASDFGF सेमीकोलन LKJHJ, उसी की पर से आपको मिलावट आज टाइप करना है। जैसे कल आप क्या सीखे थे? ASDFGF स्पेस सेमीकोलन LKJHJ स्पेस। तो आज इसी होम रो से हम मिलावट लिखेंगे। मिलावट में जैसे ALL ऑल, ASS, ASK आस्क, तो ये चीज हम लिखेंगे। तो देखिए, इसे उंगली हम ऐसे रखे रहेंगे, इस प्रकार ऐसे फिंगर रखे हैं। अब हमें ऑल लिखना है, तो आपका A इस पर आ रहा है, तो A और L इस पर आ जा रहा है। देखिए L जो है इस पर आ रहा है, तो L को हम ऐसे प्रेस कर देंगे, ऐसे फिंगर रखे रहेंगे, स्पेस दबा दिए। अब ASS एस हो गया, ASK आस्क हो गया। के आपका इस पर आ रहा था, तो देखिए के दबा दिया, ये के इस पर आ रहा है। उसके बाद ADD ऐड हो गया, स्पेस दबा दिए। उसके बाद KAD कैड हो गया, तो क्या दबाएं? KAD इस तरह आप KAD रिपीट करते रहिए। उसके बाद हैज़, तो हैज़ कैसे लिखेंगे? H, उसके बाद A। अगर आपको बैक स्पेस करना है तो फिंगर ऐसे लेके जाइए। हो गया, देखिए बैक स्पेस हो गया, AS हैज़ हो गया। तो HAS हैज़ हो गया, HAS हैज़, HAS हैज़ हो गया। अब लिखना है हैड, HAD हैड, HAD हैड, HAD हैड, इस तरह हम हैड लिखेंगे। उसके बाद HALDA हल्डा हो गया, HAL, देखिए हम ऐसे करके कर दे रहे हैं, ऐसे करके बैक स्पेस कर ले रहे हैं, LDA। तो HAL बैक स्पेस कर देंगे, LDA हो गया। उसके बाद डैश लिखना है, तो D आपका इस पर आ रहा है, DASH डैश हो गया, तो DASH डैश हो गया, DASH डैश हो गया। तो आपका उंगली इस पर D आ रहा है, तो D और A इस पर आ रहा है, तो AS इस पर आ रहा है, H इस पर आ रहा है, डैश हो गया। ऐसे करके ये भी जो टाइपिंग हम बता रहे हैं, इसको भी आप 2 घंटे तक पूरा पेज भर दीजिए, इसको 2 घंटे करके, कि आपको ये पूरा होम रो का वर्ड याद हो जाए। फिर लिखेंगे सैड, तो SAD सैड हो गया, SAD सैड हो गया। तो हम S दबा रहे हैं, A दबा रहे हैं, D दबा रहे हैं, सैड हो जा रहा है। उसके बाद लिखना है हमें लैड, तो LAD लैड हो गया। तो L दबा रहे हैं, A दबा रहे हैं, D दबा रहे हैं, लैड हो गया। उसके बाद हमें कैड लिखना है, तो देखिए के आपका इस पर आ रहा है, तो KAD कैड, KAD कैड, KAD कैड हो रहा है। उसके बाद आपको लिखना है लैस, तो LAS लैस हो जा रहा है। उसके बाद गैस लिखना है, तो GAS, G आपका इस पर आ रहा है, A इस पर आ रहा है, S इस पर आ रहा है, गैस हो जा रहा है, GAS हो रहा है, गैस हो गया। उसके बाद डैड लिखना है, तो DAD डैड, DAD डैड, DAD डैड, डैड हो जा रहा है। उसके बाद फ्लैग लिखना है, तो F इस पर आ रहा है, L इस पर आ रहा है, A और GS फ्लैग्स हो गया। तो FLAG, G इस पर आ रहा है, S फ्लैग हो गया। तो क्या दबाए हैं? FLAGS फ्लैग हो जा रहा है। उसके बाद लिखना है ग्लैड, तो GLAD। देखिए आप फिंगर को उठा के टाइप मत करिएगा, ग्लैड। आपको अगर स्पीड लाना है तो आप फिंगर मत उठा के टाइप करिएगा, GLAD ग्लैड हो जा रहा है, GLAD ग्लैड हो जा रहा है। उसके बाद आपको लिखना है फॉल, तो FALL फॉल, FALL फॉल, FALL फॉल, ऐसे करके रिपीट करिए। फिर लेक लिखना है, LAKH,
लेक हो गया, LAKH लेक हो जा रहा है। फ्लैश लिखना है तो FLASH फ्लैश हो गया। इस तरह टाइप करिए FLASH फ्लैश हो जा रहा है, तो FLASH फ्लैश हो जा रहा है। उसके बाद हमें लिखना है डैश। तो देखिए ये होम रो से पूरा वर्ड हम टाइप कर रहे हैं, जो होम रो है उसी पर से DASH डैश हो जा रहा है। क्या किए हैं, DASH डैश DASH डैश। उसके बाद जग लिखना है, जैग लिखना है तो JAG जैग हो जा रहा है, JAG जैग हो जा रहा है, JAG जैग हो जा रहा है। तो ये हमारा दूसरे दिन का वर्ड था। इसको आप 2 घंटे तक टाइप करिए होम रो की से। पहले दिन आपको क्या बताए थे, ASDF। दूसरे दिन क्या बताए हैं, मिलावट उसी में से, ऑल, एस, अक्स, एड, हैज, हैड, हल्डा, डैश, सैड, लैड। तो ये आपका दूसरा दिन था। तो इसको भी आप 2 घंटे तक टाइप करते रहिए और फॉन्ट ज़्यादा बड़ा मत करिएगा कि फॉन्ट बड़ा कर ले तो पेज फट से भर जाए हमारा। तो फॉन्ट का साइज आप 14 पर करके करिएगा। तो दूसरे दिन का हमारा टाइपिंग पूरा हुआ। आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। शेयर करिए कि नए बच्चे भी हमारे चैनल फाइंडियाटेक से जुड़ सकें। आप लोग शेयर करते ही नहीं है, शेयर कर दीजिए थोड़ा ज़्यादा।